नहीं, बोली आज ट्रेंड बनाऊंगी मैं। कागज डिब्बे पहिए लाए, सब जानवरों को बुला कर लाई। मैं ड्राइवर बनूंगा, सिगो खरगोश बोला मैं टिकट कटूंगा। आका बंदर चढ़ा ऊपर, झंडा लेके बैठा छत पर। हाथी बोला मैं तो रुकूंगा नहीं, बैठ गया डब्बे में बिन कहे कहीं। तो तोता बोला चू चू चू, बिल्ली की ट्रेन चली धू धू धू। बिल्ली बैठी सोच रही, बोली आज ट्रेन बनाऊंगी मैं। कागज डिब्बे पहिए लाए, सब जानवरों को बुला कर लाई। बिल्ली बोली हर संडे आऊंगी, अपनी टॉय ट्रेन में सबको घुमाऊंगी।